characteristics of Kevin Johnson. Here we will discuss characteristics of Kevin Johnson. First is high specific city, irreversible surface area and enthalpy of adsorption. So there are four characteristics of Kevin Johnson. First is high specificity. That is highly specific in nature. It occurs when there is a possibility of formation of bond between adsorbent and adsorbate. It occurs only when there is possibility of formation of bond between adsorbent and adsorbate. It is highly specific due to formation of bonds between adsorbate and adsorbent. It occurs when there is possibility of formation of bonds. So if there is no chance of formation of bond, so Kevin Johnson will not take place. Next is irreversible. It is irreversible. It is irreversible because during this process mostly they form compound. They form compound. Here it is irreversible in nature. It is exothermic in nature, but process is very slow at low temperature because of high energy of activation. Due to high energy of activation, the Kevin Johnson is very slow at low temperature. It increases with increase in temperature. Means as we increase the temperature, Kevin Johnson will increase. Means Kevin Johnson is irreversible. Sometimes it has been seen that in starting the process is Fizeau Johnson, but high temperature increases, that change into Kevin Johnson. So you remember it. At some point, the same reaction may be, same absorption may be Fizeau Johnson, at high temperature may be Kevin Johnson. Here, it is reversible due to what? What is the reason? Why it is reversible at low temperature? Due to high energy of activation. Next is surface area. So, in surface area, you may see Kevin Johnson increases with increase in, with increase, Kevin Johnson increases with increase in surface area, with increase in increase in surface area. Kevin Johnson increases with increase in surface area. Last is enthalpy of adsorption. The enthalpy of adsorption for Kevin Johnson reaction is very high. That is 82 to 240 kilojoule per mole. 82 to 240 kilojoule per mole. It involves one furnace. Due to one formation, the enthalpy adsorption is very high. So here we have discussed the characteristics of Kevin Johnson. Before this, we discussed the characteristics of Fizeau Johnson. So both Kevin Johnson and Fizeau Johnson characteristics we have studied. Dear students, welcome to this class. So here we are going to discuss characteristics of Kevin Johnson. Characteristics of Kevin Johnson. What is the characteristic of Kevin Johnson? High specificity, irreversible surface area and enthalpy of adsorption. यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि Kevin Johnson के क्या characteristics. It is highly specific due to formation of bond between the adsorbate and adsorbent. Here, यहाँ पे आप देखोगे कि इसकी जो high specificity होती है, क्या कारण है? ये तभी होता है किसी सतह पे जब adsorbent और adsorbate के बीच कोई bond बनता है.
अगर एडजॉर्बेंट और एडजॉर्बेंट के बीच कोई बांड नहीं बनेगा तो वो केमिचार्सिस शो नहीं करेगा. यह इट अकर्स व्हेन देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बॉन्ड्स. ये कब होता है, ये कब पड़ता है केमिचार्सिन की सतह पे, केमिचार्सिन कब होगा, कब होगा, जब सबस्ट्रेट सॉरी एडजॉर्बेंट और एडजॉर्बेंट के बीच क्या हो, एक बांड बनने की गुंजाइश हो. मतलब इसलिए हम लोग कहते हैं कि केमिचार्सिन तब होता है जब किसी सबस्ट्रेट और सॉरी किसी एडजॉर्बेंट और एडजॉर्बेंट के बीच कोई बांड बने, और इतना आसानी से बांड नहीं बनता है, इसलिए क्या होता है, ये हाईली स्पेसिफिक होता है. बांड बहुत आसानी से नहीं बनता है, और जो बनने वाला बांड हो सकता है आयनिक हो या कोवेलेंट बांड, तो ये जो है हाई स्पेसिफिक होता है. हाई स्पेसिफिक मतलब ये होता है कि जब एडजॉर्बेंट और एडजॉर्बेंट के बीच कोई बांड बनने के चांसेस होंगे या बांड बनेगा तभी केमिचार्सिन होता है. दूसरा देखते हैं इरिवर्सिबल. आप जानते हैं यहाँ पे ये क्या होता है, इरिवर्सिबल होता है. ध्यान रखना है कि इट इज इरिवर्सिबल इन नेचर. मतलब ये क्या है, इरिवर्सिबल इन नेचर. इट इज एक्सोथर्मिक इन नेचर बट प्रोसेस इज वेरी स्लो एट लो टेम्परेचर बिकॉज ऑफ हाई एनर्जी ऑफ एक्टिविटी. इसका मतलब क्या हुआ कि ये आपका एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है, यह एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, लेकिन यह लो टेम्परेचर पे क्या होता है, बहुत स्लो होता है. क्यों, क्योंकि बिकॉज हाई एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन. इसकी जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन होती है बहुत अधिक होती है. इट इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन टेम्परेचर. सो हम लोग कह सकते हैं केमिचार्सिन जो होता है वो टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है. तो हमने देखा इट इज इरिवर्सिबल इन नेचर. मतलब ये इरिवर्सिबल होता है और यह एक एक्सोथर्मिक प्रक्रिया है, लेकिन लो टेम्परेचर पर यह बहुत स्लो होता है. क्यों, क्योंकि इसकी जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन होती है वो काफ़ी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन होती है काफ़ी अधिक होती है, इस कारण जो है ये स्लो होता है. लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वो जो है केमिचार्सिन क्या होता है, बढ़ता जाता है. ठीक. सो केमिचार्सिन यर वी यू हैव सीन दैट केमिचार्सिन इट इज रिवर्सिबल इन नेचर. इट इज एक्सोथर्मिक नेचर बट प्रोसेस इज वेरी स्लो एट लो टेम्परेचर बिकॉज ऑफ हाई एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन. इट इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन टेम्परेचर. इट इंक्रीजेस विद इंक्रीज. आपने देखा होगा कि ये जो होता है टेम्परेचर के बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है, लेकिन आपने उसमें देखा होगा फिजिकल चार्ट में क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ घटता है. पीछे आपको उसमें आप देखते हैं सॉरी उसमें आप देखते हैं कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, फिजिकल चार्ट क्या होता है. नेक्स्ट पॉइंट है सरफेस एरिया. तो हम लोग उसमें देखें जैसे फिजिकल चार्ट होता है उसी प्रकार देखते हैं केमिचार्सिन इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन सरफेस एरिया. मतलब बिल्कुल उसी तरीके से आपने उसमें देखा है फिजिचार्सिन में भी देखा है कि फिजिचार्सिन क्या होता है टेम्परेचर सॉरी सरफेस एरिया बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, बढ़ता है. किसका सरफेस एरिया बढ़े, अगर एडजॉर्बेंट का सरफेस एरिया बढ़ता है तो क्या होगा, एब्जॉर्प्शन केमिचार्सिन बढ़ेगा. लास्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं एंथैल्पी ऑफ एडजॉर्प्शन. एंथैल्पी ऑफ एडजॉर्प्शन is very high. At means very high, 82-240 kilojoule per mole. It involves bond formation. हम लोग यहाँ पे देखें जो इसकी एंथैल्पी ऑफ एडजॉर्प्शन होती है बहुत अधिक होती है, और लगभग कितना होती है 80 से कितना 240 kilojoule per mole होती है. क्यों, क्योंकि ये तभी संभव होती है बिकॉज वेरी हाई इट इन्वॉल्व बॉन्ड फॉर्मेशन. मतलब ये जो है केमिचार्सिन जो होता है कब होता है, जब एडजॉर्बेंट और एडजॉर्बेंट के बीच बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है तभी केमिचार्सिन होता है. तो ये आपको ध्यान रखना है कि चार फैक्टर हैं, चार कैरेक्टरिस्टिक्स हैं केमिचार्सिन के.